ये हीरो गाड़ी का ब्रेक ड्रम है रियर। और जब आप ब्रेक लगाते हैं तो एक अजीब टाइप का साउंड करता है। तो वो साउंड होने का कारण क्या है, आप यहाँ देख सकते हैं। ब्रेक शू का जो लेदर होता है उसके ऊपर बहुत सारे डस्ट हैं जो कि जमा हो चुके हैं। तो इसको प्रॉपर स्ट्रेस पेपर है हमारे पास में, ये इससे इसको अच्छे से रब करेंगे और प्रॉपर क्लीन कर लेंगे और फिर व्हील के अंदर लगाएंगे। फिर जो हमारा समस्या है, जो साउंड करता है, वो नहीं होगा। तो चलिए इसको क्लीन करते हैं, फिर दिखाते हैं। इस तरह से इसको रब कर लें और जितने भी ये काले डस्ट हैं वो देखें आप नीचे ये निकल रहे हैं। तो साउंड करने का यही कारण होता है। इसको अच्छे से प्रॉपर क्लीन कर लेंगे, फिर हमारा साउंड गायब हो जाएगा। बिल्कुल इस तरीके से साफ़ कर लें। लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।